क्या तुमने नोटिस किया है किसी एक पर्सन को जम्हाई लेते देखकर हमें भी जम्हाई क्यों आने लगती है? इसे कहते हैं कॉन्टेजियस जम्हाई। जब हम किसी को जम्हाई लेते देखते हैं तो हमारा ब्रेन उस एक्शन को ऑटोमेटिकली इमिटेट करने की टेंडेंसी दिखा सकता है। साइंटिस्ट मानते हैं कि इसमें सोशल अटेंशन और एक्शन ऑब्जर्वेशन सिस्टम का रोल हो सकता है। कुछ स्टडीज ने इसे एम्पैथी और सोशल बॉन्डिंग से भी कनेक्ट किया है, लेकिन अभी इसका कम्प्लीटली प्रूवन रीजन नहीं है। और इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि सिर्फ जम्हाई देखना ही नहीं, कभी कभी जम्हाई के बारे में सोचना भी ट्रिगर हो सकता है। अब सच बताओ, ये वीडियो देखते वक्त तुम्हें भी जम्हाई आई? ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।